धूप की किरणों में निखरी श्वेत लिली सी मुस्कान, जैसे सादगी का भेजा हो धरती को कोई फरमान। पंखुड़ियां जाल सी फैली फिर भी कितनी कोमल, प्रकृति की कलाकारी में छुपा एक जादुई पल। मंद हवा में झूमे जब ये लगे कोई ध्यान मग्न परी। श्वेत स्पाइडर लिली, तू है प्रकृति की सबसे सुंदर छवि।